निकल कर आई आपको बता दें कि 10 राज्यों में पहुंचा बर्ड फ्लू वायरस के प्रसार की बड़ी आशंका, सभी राज्यों को अलर्ट जारी। जी हां, आपको बता दें कि बर्ड फ्लू का प्रकोप देश के 10 राज्यों तक पहुंच गया है। इसके अलावा भी कई राज्यों में पंछियों के असामान्य मौत की खबरें हैं। इससे बर्ड फ्लू के वायरस के प्रसार की आशंका बढ़ गई है। केंद्रीय कंट्रोल रूम का गठन कर केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को एहतियात बरतने के लिए निर्देश दिए हैं, जबकि बर्ड फ्लू प्रभावित राज्यों में निगरानी के लिए विशेष दल बनाए गए हैं। अब तक 10 राज्यों में पंछियों की अस्वाभाविक मौत होने से वायरस के प्रकोप से दहशत बढ़ गई है, जबकि 7 राज्यों में वायरस से हुई मौत की पुष्टि हो चुकी है। और राहत की बात है कि अभी देश में मानव में बर्ड फ्लू के फैलने की कोई सूचना नहीं है। देखिए, इंदौर में बर्ड फ्लू के बाद 7 दिन के लिए चिकन दुकानें बंद, दूसरे जिलों से मुर्गा मुर्गी लाने पर भी बैन। जी आपको बता दें कि इंदौर के मूसाखेड़ी इलाके में मीट की दुकानों पर चिकन में बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद जिले की सभी दुकानों को बंद करा दिया गया है। साथ ही दूसरे जिलों से चिकन और मुर्गा मुर्गी लाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। आज भी यहां 30 कौवों की मौत हुई है। इन्हें मिलाकर अब तक इंदौर में बर्ड फ्लू से 255 कौवे मारे जा चुके हैं। कौवों और मुर्गियों के अलावा अब दूसरे पंछियों के भी सैंपल लिए जा रहे हैं। शहर की जिन दुकानों में चिकन काटने के स्थान और उपयोग किए गए चाकुओं के सैंपल पॉजिटिव आए थे, बाद में जांच में पता चला कि इन दुकानों पर हरियाणा से मुर्गियां लाई गई थी, वहीं से ये बर्ड फ्लू यहां पहुंचा है। बता दें कि बर्ड फ्लू पर सीएम शिवराज सिंह चौहान का बयान, कहा हमने राज्य में पोल्ट्री फार्मों को कर दिया है बंद। जी हम बात कर रहे हैं कि महामारी के दौर में देश के अंदर बर्ड फ्लू ने भी अपने पैर पसार लिए हैं। बर्ड फ्लू का गहराता संकट केंद्र और राज्यों की सरकारों के लिए नई चुनौती साबित हो रहा है। बुधवार को केंद्र सरकार ने सभी राज्यों के लिए एडवाइजरी जारी कर पंछियों की संदिग्ध मौत पर नजर रखने को कहा था। इस एडवाइजरी के बाद राज्य सरकारों ने कड़े कदम उठाने शुरू कर दिए हैं। इस बीच मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राज्य में मुर्गी पालन व्यवसाय को पूरी तरह से बंद कर दिया है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हम बर्ड फ्लू पर नजर रखे हुए हैं। हमने दक्षिणी राज्यों से लेकर एमपी तक में अगले 10 दिनों तक चिकन की सप्लाई पर रोक लगा दी है। हम सावधानी बरत रहे हैं। आपको बता दें कि शिवराज सिंह चौहान ने बुधवार को अधिकारियों के संग एक हाई लेवल मीटिंग भी बुलाई थी, जिसमें यह फैसला लिया गया था। टुडे ब्रेकिंग न्यूज और लेटेस्ट खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर दें अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे काम की खबरों और सरकारी योजनाओं की एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।